माधव कुंज बिहारी गोपी जन वल्लभ गिरी वरदारे गोपी जन वल्लभ गिरी वरदारे यशोदनंदन ब्रज जन रंजन यशोदनंदन ब्रज जन रंजन यशोदनंदन ब्रज जन रंजन यमुना तीरावन चारी यमुना तीरावन Hare Krishna Hare
तो हम लोग मंगलाचरण करेंगे। मंगलाचरण के पहले सभी भक्तों को स्वागत करते हैं, जितने भी ऑनलाइन डिवोटीज हैं, सभी भक्तों को, विशेष करके हमारे प्यारे अमित प्रभु को दिल्ली से, आपको हृदय से स्वागत करते हैं। और बाकी सभी भक्त लोग जो नए नए जुड़े हैं और जो भी इधर आए हैं, सभी लोगों को ऑफलाइन आप सबको स्वागत करते हैं। फर्स्ट टाइम है ना, फर्स्ट टाइम कर चले आ जाएगी अपना चले हरि बोल, आपको भी स्वागत करते हैं। तो सभी भक्त लोगों को स्वागत करते हैं तीन बार हरि बोल बोलकर। हरि बोल, हरि बोल, हरि बोल। आज हम लोग उपदेशामृत के 10 नंबर श्लोक शुरू करने के लिए जा रहे हैं। बहुत ही उच्च कोटि के श्लोक हैं ये, तो जो लोग पहले से श्रवण करते हुए आ रहे हैं उनको समझ में आएगा। तो हम लोग पहले श्लोक उच्चारण करते हैं, थोड़ा श्लोक थोड़ा कठिन है, आप लोग मेरे पीछे पीछे बोलने की प्रयास करिएगा। तो श्लोक थोड़ा सा वेदाविश से दे दीजिए।
कर्मिभ्यो परितो हरे प्रियतया व्यक्ति जुजुर्ज्ञानीन् तेभ्यो ज्ञान विमुक्त भक्ति स्तेभ्यो ज्ञान विमुक्तो भक्ति परमा प्रेमैको निष्ठास्ततः तेभ्यस्ता पशुपाल पंकज द्रीश स्तेभ्यो अपि साराधिका पृष्ठा तदयं तदीय सारसी पृष्ठा तदीयं तदीय सारसी तं नाश्रेत् कृति तं नाश्रयेत् तम्नाश्रयेत् का कृति ओके अनुवाद ओके थोड़ा मैं इंग्लिश में ओके इंग्लिश में कोई पढ़िए ऑनलाइन डिवोटीज कोई एक जन पढ़ो थोड़ा बड़ा अनुवाद है यस इंद्र शास्त्र एक जन कौन आप आपको पढ़ना है पढ़ लीजिए प्रो आप पढ़ोगे क्या हम पढ़े आप पढ़ लीजिए प्रो अच्छा ठीक है इन द शास्त्र इट इज सेड दैट ऑफ ऑल टाइप्स ऑफ फ्रूटिव वर्कर्स हु इज एडवांस इन नॉलेज ऑफ द हाईएस्ट वैल्यूज ऑफ लाइफ इज फेवर्ड बाय द सुप्रीम लॉर्ड हरि आउट ऑफ मेनी सच पीपल who are advanced in knowledge jnanish one who is practically liberated by virtue of his knowledge may take to devotional service he is superior to the others however one who has actually attained prema pure love of krishna is superior to him the gopi are excel above all the advanced devotees because they are always totally depend upon a shri krishna the transcendental cowherd boy among the gopi shrimati radha rani is the most dear to krishna har kund lake is as profoundly dear to Lord Krishna as this most beloved of the gopis who then will not reside at Radha Kund and in the spiritually body surcharge with elastic devotional feeling tender loving service to the divine couple of Sri Sri Radha Govind who perform their Asta Kalia Leela their eternal eightfold daily pastime indeed those who are execute devotional service on the bank of Radha Kund are the most fortunate people in the universe okay prabhu ji yes
যারা কথা বলবেন ঠিক আছে রুমের বাইরে চলে যান, ঠিক আছে? ক্লাসের সময় কথা বলবেন না, কথা বলে তারপর আসুন ভিতরে। অনুবাদ, শাস্ত্রে উল্লেখ আছে যে সকল প্রকার সৎ কর্ম নিরত পুণ্যবান কর্মীর তুলনায় চিদান্বেষী জ্ঞানী ব্যক্তি শ্রীহরির প্রিয়। এই সকল জ্ঞানী ব্যক্তির মধ্যে যারা অপেক্ষাকৃত উন্নত এবং যারা তাদের উন্নত জ্ঞানের মাধ্যমে মুক্তির স্তর লাভ করেছেন, তারা ভগবানের ভক্তি সেবা লাভ করতে পারেন। কিন্তু অন্যান্যদের তুলনায় প্রকৃত অপ্রাকৃত অপেক্ষাকৃত শ্রেষ্ঠ এবং যিনি প্রকৃত কৃষ্ণ প্রেম লাভ করেছেন, তিনি ওই মুক্তিপ্রাপ্ত জ্ঞানীদের জ্ঞানী ব্যক্তিদের তুলনায়ও শ্রেষ্ঠ। কিন্তু ব্রজ নারীগণ গোপীগণ ভক্তির অনন্য স্তরে অধিষ্ঠিতা, কারণ তারা কৃষ্ণগত প্রাণা। শ্রী ওই ব্রজ নারীগণের বা গোপীদের মধ্যে আবার শ্রীমতী রাধারানী হচ্ছেন শ্রীকৃষ্ণের অতি প্রিয়। গোপীদের মধ্যে প্রিয়তম এই গোপীটির মতো, অর্থাৎ শ্রীমতী রাধারানীর মতো, তার কুণ্ড ভগবান শ্রীকৃষ্ণের কাছে নিগুড় ভাবে প্রিয়। সুতরাং এমন কে আছেন যিনি রাধা কুণ্ডের এমন অপ্রাকৃত ভাবময় পরিবেশে আশ্রয় গ্রহণ করে রাধা গোবিন্দের অষ্টকালীয় ভজন না করবেন? বাস্তবিক পক্ষে যারা রাধা কুণ্ডের তীরে রাধা কৃষ্ণের ভজন সাধন করেন, তারা পরম সৌভাগ্যবান। ওম অজ্ঞান তিমিরান্ধস্য জ্ঞানাঞ্জন শলাকয়া চক্ষুরুন্মীলিতম ইয়েন তস্মৈ শ্রী গুরবে নমঃ। শ্রী চৈতন্য মনোভীষ্টম স্থাপিতম যেন ভূতলে স্বয়ং রূপ কদা মহ্যম দদাতি শপদান্তিকম। বন্দে অহম শ্রীগুরো শ্রীযুত পদকমলম শ্রীগুরুন বৈষ্ণবাংশ শ্রীরূপম সাগ্রজাতম সহগণা রঘুনাথান্বিতম তম সজীবম স্বাদ্বৈতম সাবধূতম পরিজন সহিতম কৃষ্ণ চৈতন্য দেবম। শ্রীরাধা কৃষ্ণ পাদান সহগণ ললিতা শ্রী বিশাখান্বিতাংশ। নমো বিষ্ণু পাদায় কৃষ্ণ পৃষ্ঠায় ভূতলে শ্রীমতে ভক্তি বেদান্ত স্বামী নীতি নামিনে। নমস্তে সরস্বতী দেবে গৌরবাণী প্রচারিণে, নির্বিশেষ শূন্যবাদী পাশ্চাত্য দেশ তারিণে, পঞ্চা কল্পতরুভ্য কৃপা সিন্ধু চ, পতিতানাং পাবনেভ্যো বৈষ্ণবেভ্যো নমো নমো। নম মহাবদন্নায় কৃষ্ণ প্রেম প্রদায়তে কৃষ্ণায় কৃষ্ণ চৈতন্য নাম্নে গৌরতিশে নমো। হে কৃষ্ণ করুণা সিন্ধু দীনবন্ধু জগৎপতে, গোপেশ গোপিকা কান্ত রাধা কান্ত নমস্তুতে। তপ্ত কাঞ্চন গৌরাঙ্গী রাধে বৃন্দাবনেশ্বরী, ঋষভানু সুতে দেবী প্রণমামি হরিপ্রিয়ে। নীলাচল নিবাসায় নিত্যায় পরমাত্মনে, বলভদ্র সুভদ্রাভ্যাম জগন্নাথায় তে নম। জয় শ্রীকৃষ্ণ চৈতন্য প্রভু নিত্যানন্দ, শ্রী অদ্বৈত গদাধর শিবাসাদি গৌরভক্তবৃন্দ। হরে কৃষ্ণা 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 হরে হরে, হরে রাম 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 হরে হরে।
आप सभी भक्तों को फिर से मैं स्वागत करता हूं। तो आज हम लोग उपदेशामृत ग्रंथ के 10 नंबर श्लोक पर है, 10 नंबर श्लोक शुरू कर रहे हैं। हरे कृष्णा। तो अभी तक हम लोगों ने 9 नंबर श्लोक तक चर्चा किया है। तो पहला 7 श्लोक जो है साधना भक्ति के बारे में, पहला आठ नंबर श्लोक जो है साधना भक्ति के बारे में वर्णन करते हैं। 7, 1 से लेकर 7 है वैधि साधना भक्ति, और 8 नंबर श्लोक है जो है रागानुगत साधना भक्ति। 9 से लेकर 11 नंबर श्लोक है भाव भक्ति और प्रेम भक्ति। तो हम लोगों ने पहले चर्चा किया है भक्ति के 9 स्तर है, श्रद्धा, साधु संग, भजन क्रिया, अनर्थ निवृत्ति, निष्ठा, रुचि, आसक्ति, भाव, प्रेम। तो प्रेम भक्ति हमारे जीवन के परम लक्ष्य है, भगवान के प्रति प्रेम प्राप्त करना। इस प्रेम का शुरुआत होता है श्रद्धा से, श्रद्धा होता है भगवान के प्रति, तो साधु संघ में आते हैं, भक्तों के संघ में, जैसे आप लोग आए हैं। और भक्तों के संघ में हम लोग शुरू में श्रवण कीर्तन करते हैं, श्रवण भगवान की कथा का श्रवण करते, भगवान के नाम का जप कीर्तन करते। इस प्रकार साधु संग भजन क्रिया, श्रद्धा, साधु संग, भजन क्रिया, ये धीरे धीरे हमारे अनर्थ निवृत्ति होता है, हमारे हृदय के जितने भी कलमश है धीरे धीरे नष्ट होता है, और फिर धीरे धीरे हम लोग भक्ति में ऊपर जाते हैं। फिर निष्ठा, रुचि, आसक्ति, भाव, प्रेम। तो अभी जो हम लोग श्लोक चर्चा कर रहे हैं ये प्रेमा भक्ति के ऊपर ये श्लोक है। तो प्रेमा भक्ति को प्राप्त करने के लिए हमें साधना भक्ति या वैधि साधना भक्ति या रागानुगा साधना भक्ति का पालन करना पड़ेगा, तभी हम लोग भाव भक्ति और प्रेमा भक्ति के स्तर पे आ सकते हैं। समझ में आ रहा है? प्रेमा भक्ति कोई आर्टिफिशियल नहीं है, आर्टिफिशियल समझते हैं, मतलब कोई कृत्रिम नहीं है। भगवत प्रेम कोई कृत्रिम नहीं है जैसे बाहर में लोग दिखाते हैं। तो वो एक विज्ञान है, और उसको कैसे प्राप्त किया जा सकता है वो भी एक विज्ञान है, जो श्री चैतन्य महाप्रभु रूप गोस्वामी पाद को समझाए थे। तो आठ नंबर श्लोक में हम लोग चर्चा किए थे रागानुगत साधना भक्ति, जो इस उपदेशामृत के 4 श्लोक है, इसके द्वारा हम लोग प्रेमा भक्ति के स्तर पे आ सकते हैं, या प्रेमा भक्ति के मार्ग में आगे बढ़ सकते हैं। तो वो था तन्नाम रूप चरितादि सुकीर्तनानु स्मृते क्रमेण रसना मनसि निजज्य इष्टान ब्रजे तदनुराग जनानुगामी कालम नयत अखिलात इति उपदेश सारम। तो उसमें बताया गया है, 3 चीज बताया गया है, किस प्रकार मन और जीवा को भगवान के नाम और भगवान के रूप, भगवान के चरित्र गुण कीर्तन में नियुक्त करना चाहिए। तो
स्मृति क्रमेण रसना मनुष्य निजज्ञ, रसना मतलब जीवा और मनुष्य मतलब मन, निजज्ञ नियुक्त करना चाहिए। किसमें नियुक्त करना चाहिए? तन नाम रूप चरितादि सुकीर्तनानु, भगवान के नाम रूप चरित्र लीला इसके इसको कीर्तन में, सुकीर्तनानु सुंदर रूप से कीर्तन में इसको नियुक्त करना चाहिए। और कहां पर रह, कहां पर रह के हमें भजन करना चाहिए या भक्ति करना चाहिए? तिष्ठन ब्रजे तदनुराग जनान, ब्रज में, या ब्रज में फिजिकली रहना अगर संभव नहीं है तो हमें कोई भक्ति के अनुकूल स्थान में, भक्तों के समुदाय में, भक्तों के संग में, जैसे वॉयस हो गया, या गृहस्थों के लिए अपने घर को वृंदावन जैसा बनाना चाहिए, भक्ति के अनुकूल बनाना चाहिए। तो इस प्रकार भक्तों के साथ में रह के हमें भजन करना चाहिए, भक्ति करना चाहिए। और क्या करना चाहिए? तिष्ठन ब्रजे तदनुरागी जनानुगामी, और भगवान के जो अनुरागी भक्तगण है, भगवान के पार्षदगण है, भगवान के सखा है, भगवान के सखिया है, भगवान के माता पिता है, या गुरु परंपरा में आने वाले जो आचार्य गण है, ऐसे महान आचार्य गण के जनानुगामी अनुगमन करते हुए भजन करना चाहिए। कालद नयेत अखिलात इति उपदेश सारम, और इस प्रकार पूरे जीवन भगवत सेवा में निमग्न रहना चाहिए। इस प्रकार पूरे जीवन कालम नयेत अखिलात, अखिल काल पूरे जीवन भगवत सेवा में नियुक्त रहना चाहिए। तो अगर इस तीन चीज करेंगे तो हम लोग साधना भक्ति से या अगर हम लोग भगवत प्रेम प्राप्त करना चाहते हैं, भगवान के प्रति प्रेम प्राप्त करना चाहते हैं, अगर कृष्ण के प्रति प्रेम हमारे जीवन के परम लक्ष्य है, अगर वृंदावन में प्रवेश करना और वृंदावन के में प्रवेश करके भगवान के प्रेममय लीला में भाग लेना अगर हमारे जीवन के सपना है, तो तब हमें इस 8 नंबर श्लोक का पालन करना पड़ेगा। 8 नंबर श्लोक पालन करने के लिए पहला सात हमें पालन करना पड़ेगा। पहला सात हमें, ये सूत्र है, सूत्र हर दिन देखना चाहिए क्या हम इस सूत्र को पालन कर रहे कि नहीं, क्या मेरे भक्ति जीवन इसके अनुसार चल रहा है कि नहीं। सूत्र है तो इस प्रकार श्रील रूप गोस्वामी पाद, श्रील प्रभुपाद हमें ट्रेनिंग दे रहे हैं कैसे आध्यात्मिक मार्ग के रास्ते में चलना है। सूत्र बता रहे हैं, जैसे अभी हम लोग किसी जगह जाने के लिए गूगल मैप देखते हैं ना, गूगल में सर्च करते हैं, सर्च करके चले जाते हैं। उसी प्रकार अगर वृंदावन में पहुंचना है, अगर राधा कृष्ण से मिलना है, तो ये है गूगल मैप। रूप गोस्वामी पाद उन्होंने इस उपदेशामृत के द्वारा गोलोक मैप दिया है, गूगल मैप नहीं, गोलोक मैप उन्होंने दिया है। कैसे आप इस सूत्र को सर्च करते हुए, सूत्र को पालन करते हुए आप प्रवेश कर सकते हैं। तो इस प्रकार 8 नंबर श्लोक जो है रागानुगा साधना भक्ति, तो रागानुगा साधना भक्ति मतलब जिनको कृष्ण को प्राप्त करने के लिए जिनको तीव्र इच्छा हुआ है, केवल फॉर्मेलिटी के हिसाब से भक्ति नहीं कर रहे हैं, भगवान को प्राप्त करने की तीव्र काम है, तो तीव्र इच्छा है। उसके बाद 9 नंबर श्लोक में हम लोग चर्चा किए हैं,
नौ नंबर श्लोक में हम लोग चर्चा किए हैं, नौ नंबर श्लोक में हम लोग वृंदावन घुस गए हैं। तो नौ नंबर श्लोक में हम लोग चर्चा किए थे कि किस प्रकार भौतिक जगत के जो मथुरा है वो आध्यात्मिक जगत के वैकुंठ से श्रेष्ठ है, क्योंकि भगवान श्री कृष्ण स्वयं मथुरा में प्रकट हुए थे और इस मथुरा से श्रेष्ठ है वृंदावन, इधर 12 वन है और जिस 12 वन में भगवान रास लीला किए थे, और वृंदावन के जो द्वादश वन है उससे भी श्रेष्ठ है गोवर्धन, जो भगवान श्री कृष्ण के बाएं हाथ के छोटे उंगली के द्वारा उत्तलित हुआ था। वृंदारण्य मुदार पानी रमना तत्रापि गोवर्धनात्। तो उदार पानी रमनात्, तो भगवान का और एक नाम है उदार पानी, पानी मतलब हाथ, उदार भगवान अपने हाथ से बाएं हाथ से गिरिराज गोवर्धन धारण करके सभी ब्रजवासियों को सुरक्षा प्रदान किए थे और उनके भक्तों के साथ प्रेम की आदान प्रदान किए थे 7 दिन नॉनस्टॉप। तो सभी लोग का इच्छा था कब कृष्ण को हम लोग दिन भर दर्शन करेंगे, खत्म नहीं होगा। सुबह दर्शन करते थे और फिर दिन में कृष्ण चले जाते थे गोचारण करने के लिए, तो सब लोग बहुत दुखी हो जाते थे कब कृष्ण वापस आएंगे। फिर रात हो जाता था, कृष्ण घर में चले जाते और दर्शन नहीं होता है। तो सभी लोगों की इच्छा था कृष्ण को 24 आवर ATM 24 आवर मिलेगा फैसिलिटी। तो कृष्ण ने इस गिरिराज गोवर्धन का लीला किया है जिसमें भक्त लोग 24 घंटा कृष्ण के साथ रहेंगे। तो इस प्रकार कृष्ण उदार पानी रमनाथ, क्योंकि कृष्ण रमन मतलब आनंद, प्रेमानंद, प्रेमानंद भवानंद, भौतिक जगत के आनंद को बोलते हैं भवानंद, इंद्रिय भोग से जो आनंद मिलता है उसको कहते हैं भवानंद। वो एक्चुअली दुख का कारण है, शुरू में अच्छा लगता है लेकिन आगे जाकर वो विष के जैसा हो जाता है। तो भवानंद उसके ऊपर है, उसके ऊपर है भवानंद के ऊपर है भूल गया उसको क्या कहते हैं, मुक्ति का आनंद एक नाम है। तो भवानंद मुक्ति का आनंद उसके ऊपर है, उससे ऊपर है प्रेमानंद भक्ति का जो आनंद है, और उससे भी ऊपर है सेवानंद भगवान की सेवा में जो आनंद प्राप्त होता है। तो हाँ, भवानंद ब्रह्मानंद, भवानंद के ऊपर है ब्रह्मानंद, ब्रह्म में लीन होने की जो आनंद है, उसके ऊपर है भगवान के साथ संबंध में जो आनंद, उसको कहते हैं प्रेमानंद। उससे ऊपर है भगवान की सेवा करके जो आनंद है, तो सेवानंद।
तो इधर रमनाथ उदारो पानी रमनाथ, तो भगवान उनके उदार, भगवान उदार है विशेष करके भक्तों के प्रति, भक्तों को आनंद देने के लिए, भक्तों को सुरक्षा प्रदान करने के लिए उन्होंने गिरी गोवर्धन धारण किया था। तो हर गिरी गोवर्धन के ऊपर भगवान गोप सखाओं के साथ, सखियों के साथ अनेक लीला विलास किए हैं। लिस्ट नहीं मिला क्या? मैंने लंच का दे दिया है। गोविंद प्रभु हैव नॉट सीन माय व्हाट्सएप, बहुत बार वो ऐसे करते हैं, व्हाट्सएप लिख देते हैं फिर खुद चेक नहीं करते। ब्रेकफास्ट ही कैन डिसाइड समथिंग, ब्रेकफास्ट लेमन राइस बना सकते, लेमन राइस आलू दम। तो वृंदावन के जो द्वादश वन हैं उससे भी श्रेष्ठ हैं, उससे भी श्रेष्ठ क्या है? गोवर्धन, क्योंकि गोवर्धन भगवान के उदार हाथ से भगवान ने उत्तलित किया था और उन गोवर्धन में भगवान अनेक प्रेममय लीला विलास किए हैं। और उस गोवर्धन से भी श्रेष्ठ हैं, गोवर्धन से भी श्रेष्ठ क्या है? गोवर्धन से भी श्रेष्ठ हैं राधा कुंड। तो गोवर्धन से भी श्रेष्ठ है राधा कुंड, जो गोवर्धन के तल्हाटी पर ही है, गोवर्धन के तट पर ही है राधा कुंड, जो भगवान श्री कृष्ण के अमृतमय प्रेम के द्वारा प्लावित हुआ है। भगवान श्री कृष्ण के प्रेम के द्वारा प्लावित हुआ है राधा कुंड, वो गोवर्धन से भी श्रेष्ठ है।
तो कौन ऐसे व्यक्ति इस राधा कुंड के आश्रय नहीं लेगा, ये 9 नंबर श्लोक में चर्चा हुआ है। तो नौ नंबर श्लोक में ये चर्चा हुआ है। तो अभी 10 नंबर श्लोक में राधा कुंड के आश्रय कैसे लेना चाहिए या क्यों लेना चाहिए उसके बारे में चर्चा हो रहा है। तो पहले श्लोक में 9 नंबर श्लोक में वृंदावन जो कृष्ण के प्रति प्रेम की स्थान है, जिधर कृष्ण के प्रेमी भक्तगण रहते हैं, तो अगर हमें प्रेम प्राप्त करना है तो हमें वृंदावन में प्रवेश करना होगा फिजिकली और स्पिरिचुअली। सबसे इंपॉर्टेंट है, हम आध्यात्मिक रूप से प्रवेश करते हैं, आध्यात्मिक रूप से प्रवेश हो जाएगा तो शारीरिक रूप से भी प्रवेश हो जाएगा कभी ना कभी। तो और वृंदावन में जो अलग अलग स्तर है उसके बारे में चर्चा हुआ है। वृंदावन का द्वादश वन, उसके ऊपर है गोवर्धन और उसके ऊपर है राधा कुंड। अभी ये जो श्लोक है ये राधा कुंड में क्यों, राधा कुंड का आश्रय क्यों लेना चाहिए और राधा कुंड क्यों हमारे सभी भजन या भगवत प्रेम प्राप्त करने वाले भक्तों के लिए सर्वश्रेष्ठ तीर्थ स्थान है, सर्वश्रेष्ठ आश्रय है, वो वर्णन किया गया है। ठीक है, और इसके साथ वर्णन किया गया है कि भगवान के जो भक्तगण है उस भक्तों में अलग अलग जो स्तर होता है उसके बारे में वर्णन किया गया है। सर्वश्रेष्ठ भक्त कौन है उसके बारे में वर्णन किया गया है। समझ में आ रहा है? तो शुरू में, नेक्स्ट स्लाइड, शुरू में कहा गया है कर्मीभ्यो परोतो हरे प्रियोतया व्यक्तिं जजु ज्ञानीन स्तेभ्यो। तो कर्मीभ्यो परितो हरे, तो जितने प्रकार के कर्मी लोग हैं, कर्मी से भी श्रेष्ठ हैं ज्ञानी। तो जितने भी पुण्यवान कर्मी लोग हैं उससे श्रेष्ठ हैं ज्ञानी, और ये ज्ञानी लोग भगवान के प्रिय हैं। कर्मी तो परितो हरे प्रियोतया व्यक्तिं जजुर ज्ञानिं। तो इस भौतिक जगत में प्रभुपाद तात्पर्य में लिखते, तात्पर्य के आधार पे हम लोग चर्चा कर रहे हैं। आप लोग तात्पर्य अच्छे से पढ़िएगा, ये होमवर्क है आप लोगों के लिए। इस भौतिक जगत में ज्यादातर लोग कर्मी होते हैं। कर्मी मतलब
वो लोग अपने कर्तव्य कर्म का पालन कर रहे हैं उसकी फल को भोगने के लिए, काम कर रहे हैं, पैसा कमा रहे हैं, परिवार का प्रतिपालन कर रहे हैं या दान कर रहे हैं, कुछ तपस्या कर रहे हैं, कुछ पूजा कर रहे हैं, उसके पीछे एक ही लक्ष्य है क्या, इंद्रियों को अलग अलग प्रकार से। तो कर्मी में दो प्रकार है, एक है सकाम कर्मी जो शास्त्र के अनुसार अपने कर्तव्यों का पालन करते हैं लेकिन उसके पीछे उनका फल भोगने की आशा है, इसको कहते हैं सकाम कर्मी। और दूसरा है विकर्मी जो कर्म कर रहे हैं लेकिन शास्त्र के अनुसार नहीं, शास्त्र के नियमों को उल्लंघन करके। जस शास्त्र विधि उत्सृज्यम वर्तते कामकारतः न स सिद्धिम अवाप्नोति न सुखम न पराम गतिम। भगवत गीता में भगवान कहते हैं जस शास्त्र विधि उत्सृज्य, जो शास्त्र के विधि निषेधों को उत्सृज्य उल्लंघन करके, वर्तते कामकारतः अपने काम को पूर्ति करने के लिए, अपने इंद्रियों को संतुष्ट करने के लिए, वर्तते काम कारतः अलग अलग प्रकार से पाप कार्य में जुड़ जाते हैं, नशा करना, दारू पीना, मांसाहार करना, अवैध संबंध करना, गलत तरीके से पैसा कमाना, शास्त्र के विधि निषेधों को पालन नहीं करते। जैसे सरकार का नियम है, अलग अलग प्रकार के नियम है प्रजाओं के लिए, नागरिक के लिए, अगर वो पालन नहीं करते हैं, प्रजागण या नागरिक लोग उसको पालन नहीं करते हैं तो उसको क्या कहा जाता है, क्या कहा जाता है, तो उसको उनको कुनागरिक या लोग खराब दृष्टि से उनको देखते हैं, है कि नहीं, जो सरकार के नियमों को पालन नहीं करते हैं। तो उसी प्रकार भगवान पूरे सृष्टि के सरकार है और जीव भगवान की प्रजा है, भगवान सारे सुविधा दिए हैं, सुख सुविधा दिए हैं, है ना, जितने भी सुविधा हम लोग हमारे जीवन में प्राप्त कर रहे हैं, पानी, जल, हवा, सब्जी, जो भी हम लोग खा रहे हैं, वो किसने दिए हैं, भगवान ने दिया है, है ना। तो हर क्षण हम लोग भगवान के प्रति निर्भरशील है, कोई भी चीज हम लोग सृष्टि नहीं किया है, सभी चीज भगवान का दिया हुआ है। तो इसलिए भगवान के दिया हुआ फैसिलिटी जो है, सुविधा जो है, वो शास्त्र के अनुसार स्वीकार करना चाहिए या यज्ञ अनुष्ठान के द्वारा हमें उसको स्वीकार करना चाहिए। जैसे सरकार देते हैं हमारी सुविधा तो टैक्स देना चाहिए सरकार को, है ना, अगर बिना टैक्स से सब कुछ कोई व्यक्ति संग्रह करते हैं तो फिर क्या होता है, उसको वो क्या कहते हैं, क्राइम में आ जाता है। तो उसी प्रकार भगवान सारे सुविधा दिए हैं तो हमें पाप कर्म के द्वारा उपार्जन नहीं करना चाहिए, पाप कर्म करने के द्वारा हमें सुविधा नहीं लेना चाहिए, तो उससे क्या होगा, नौसा सिद्धि मवाप्नोति, उससे उनके मनुष्य जीवन व्यर्थ जाएगा, नौसा सिद्धि मवाप्नोति, उनको कोई सिद्धि प्राप्त नहीं होगा, ना सुखम, ना उनको कोई सुख प्राप्त होगा, ना सुखम ना पराम गतिम, ना अगले जीवन में उनका कोई सदगति होगा।
तो इसलिए हमें बीकर भी नहीं होना चाहिए। तो ज्यादातर लोग इस भौतिक जगत में कर्मी हैं, तो कर्मी मैं बोला था दो प्रकार, कर्मी तीन प्रकार के हैं। एक होता है प्रभुपाद तात्पर्य के शुरुआत में ज्यादातर इसके ऊपर ही वर्णन किया है। तो ज्यादातर लोग जो हैं वो कर्मी है। कर्मी में एक है विकर्मी, जो शास्त्र के नियमों के अनुसार कर्म नहीं करते, पाप कर्म करने के द्वारा इंद्रियों सुख भोग करने के प्रयास करते हैं। तो ऐसे लोगों कभी शांति या सुख या सिद्धि प्राप्त नहीं होता, उनके जीवन व्यर्थ हो जाता है। गीता में हम लोग तीसरे अध्याय पढ़ रहे हैं, इसके ऊपर ही है ज्यादातर। थर्ड चैप्टर जो है भागवत गीता में वो कर्मयोग है। तो उधर भगवान डिटेल्स वर्णन करते हैं कर्म और विकर्म, उसके बाद सकाम कर्म, मतलब आपको हम लोग कर्म कर रहे हैं उसको कुछ फल भोगने की इच्छा है, लेकिन शास्त्र के अनुसार कर रहे हैं, उसमें पाप नहीं होता है। यज्ञ कर रहे हैं, भगवान की भक्ति कर रहे हैं, और उसके साथ साथ आप अपने कर्तव्य का पालन कर रहे हैं, आपको कुछ भौतिक वस्तु चाहिए इसलिए, तो इसमें पाप नहीं होता है। लेकिन क्योंकि फल भोगने के प्रति आसक्ति है इसलिए बंधन है, इसलिए बंधन होगा। तो इसलिए भगवान बोलते हैं कि आसक्ति से मुक्त होकर कर्म करो, आसक्ति से मुक्त होकर कर्तव्य को पालन करने के लिए कर्म करो, उसको कहते निष्काम कर्मयोग, निष्काम कर्मयोग। और वो तभी होगा जब आप समझेंगे कि कृष्ण सब कुछ के भोक्ता है। जब तक कृष्ण पिक्चर में नहीं रहेगा, कौन पिक्चर में रहेगा? कृष्ण पिक्चर में नहीं रहेगा तो कौन पिक्चर में रहेगा? मैं, मेरा घर, मेरा पत्नी, मेरे बच्चे, मेरे परिवार, ये पिक्चर में रहेगा, है कि नहीं? तो लेकिन जब हमें समझ में आएगा कि कृष्ण सब कुछ के भोक्ता है, तब हम लोग कृष्ण को संतुष्ट करने के लिए सब कुछ करेंगे। समझ में आ रहा है? तो तब क्या होगा, घर में पति पत्नी बच्चे सब लोग मिलके कृष्ण की सेवा करेंगे। तो पहले केवल मैं सेंटर में था, अभी कृष्ण सेंटर में आ गया और सब लोग मिलके कृष्ण की सेवा करेंगे, तो सोचिए कितना लाभ होगा। पहले मैं खुद करने के लिए प्रयास कर रहा था, अभी मेरे पास 5 फैमिली मेंबर है ना। 5 लोग मिलके अगर कृष्ण की सेवा करेंगे तो फिर देखिए उनका प्लस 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 कितना लाभ हो जाएगा। तो इसको कहते संकीर्तन, सब लोग मिलके जब कृष्ण की सेवा करते हैं। तो तो इस प्रकार जब हमें समझ में आएगा कि कृष्ण सब कुछ के भोक्ता है, कृष्ण सब कुछ के मालिक है, कृष्ण सब कुछ के सृष्टा है, और हम सभी लोग कृष्ण के सेवक हैं, तब क्या होगा, कृष्ण की संतुष्टि के लिए हम सब कुछ करेंगे। पहले हम लोग रसोई कर रहे थे अपने लिए,
अभी अभी रसोई हो रहा है लेकिन कृष्ण के लिए, पहले भी हम लोग खा रहे थे अभी भी हम लोग खा रहे हैं, एक्टिविटी में कोई चेंज नहीं है, एक्टिविटी कार्यकलाप में कोई परिवर्तन नहीं हुआ है, लेकिन परिवर्तन किस में हुआ है, हमारी चेतना में। इसको कहते हैं कृष्ण भावनामृत। तो प्रभुपाद कहते हैं कृष्ण भावनामृत में आगे बढ़ने के लिए आपको पोजीशन, आपके स्थिति को परिवर्तन करने के लिए जरूरत, परिवर्तन करना जरूरी नहीं है, समझ में आ रहा है, आपको परिवार छोड़ना या आपके काम को छोड़ना, आपके जीविका को छोड़ना जरूरी नहीं है, जरूरी क्या है, हमारी चेतना को परिवर्तन करना, हमारे आसक्ति जो है इंद्रियों भोग में है या अपने संतुष्टि में है, उससे कृष्ण की सेवा में हमारी आसक्ति को ट्रांसफर करना है, आसक्ति को कृष्ण की सेवा में, समझ में आ रहा है। तो वो है भक्ति। तो इसलिए कर्मी से श्रेष्ठ है ज्ञानी। तो ज्ञानी को पता है ये भौतिक जगत जो है ये बंधन का कारण है, भौतिक जगत जो है बंधन का कारण है, हम लोग इतने कर्म करेंगे फल भोगने के लिए और अंत में क्या होगा, जन्म मृत्यु के चक्र में भटकते रहेंगे, और इस प्रकार अंत में कुछ फायदा नहीं होगा, ऐसे तो जितना हमने प्राप्त किया है वो तो सब हाथ से चला जाएगा, मृत्यु सर्व हरश्चाहम, मृत्यु सब कुछ हर लेता है। कुछ कर्मी लोग जो शास्त्र के अनुसार अपने कर्तव्य का पालन करते हैं, दान करते हैं और उसके फल स्वरूप वो स्वर्ग में जाते हैं, ज्यादातर जो अच्छे कर्मी लोग हैं वो बहुत अच्छा अच्छा कर्म करते हैं, जैसे समाज से भी गण होता है, कुछ दानी धनी लोग होते हैं, दान करते हैं, पुण्य करते हैं, समाज में उनका बहुत बड़ा सम्मान होता है, लेकिन उनके पीछे एक लक्ष्य होता है, ये सब करने के पीछे लक्ष्य क्या है, स्वर्ग में जाएंगे। भौतिक जगत में थोड़ा वो त्याग दिखाते हैं लेकिन उसके पीछे उनको इंद्रिय भोग की इच्छा है, जैसे बहुत सारे अमीर लोग होता है, स्कूल खोलते हैं, हॉस्पिटल खोलते हैं और सभी दुनिया के सभी लोग उनके माथा टेकते हैं, दान करते, पुण्य करते हैं, पूजा पाठ करते हैं, गरीब दुखियों को खिलाते हैं, कबूतर को खिलाते हैं, कुत्ते को खिलाते हैं, गरीब लोगों को खिलाते हैं, तो क्या वो लोग निस्वार्थ रूप से सब कुछ कर रहे हैं, बहुत बार लगता है कि निस्वार्थ रूप से करते हैं, लेकिन उनको उस प्रेरणा कहां से मिल रहा है, शास्त्र से किसी जगह से मिल रहा है, सुना है उन्होंने, अपने पूर्व पुरुष से सुना होगा, नहीं तो शास्त्र से सुना होगा, किसी संतों से सुना होगा, है ना, या जैसे बहुत बड़े बड़े बिजनेसमैन होते हैं, फिल्म स्टार होते हैं, जाते हैं तिरुपति, तिरुपति में जाके दान करता है, उनको पता है तिरुपति जाने से, दान करने से 100 times रिटर्न होता है, उधर भगवान का एक विशेष आशीर्वाद है। तो या लोग गणपति का पूजा करते हैं, अलग अलग देवी देवता की पूजा करते हैं, वे कर्मी लोग होते हैं जो पूजा करते हैं, लेकिन पीछे उनका उद्देश्य क्या रहता है, बहुत भौतिक सुख भोग करे। तो बाहरी रूप से लग रहा है अच्छा है, मतलब विकर्मी से तो अच्छा है, जो पाप कार्य कर रहे हैं उनसे तो अच्छा है, लेकिन फिर भी अच्छा नहीं है ये। तो स्वर्ग में जाते हैं
सकाम कर्म के द्वारा, पुण्य कर्म के द्वारा, लेकिन जब पुण्य खत्म हो जाएगा, खिने पुण्य मर्त्यलोकम विशन्ति, पुण्य खत्म हो जाएगा वापस आ जाएगा भौतिक जगत में वापस। जैसे आपने बहुत पैसा कमाया, पूरा महीना काम कर आपने संचय किया है, उससे आप पूरे फैमिली के साथ किसी होटल में गए खाने के लिए, ठीक, और पूरे परिवार के साथ मौज मस्ती किया, और टाइम खत्म आ गया, वेटर बिल लेके आ गया, इतना बिल हो गया, पैसा तो पेमेंट नहीं कर पाएंगे, तब क्या बोलेगा वेटर, ठीक है रहिए कोई दिक्कत नहीं, और एक प्लेट खिलाते हैं आप, ऐसा बोलेगा क्या, बोलेगा तुरंत आपको कॉलर पकड़ेगा, हाँ पैसा निकाल, है कि ना, नहीं तो आपके पीछे केस डाल देगा, पेमेंट नहीं कर पाएंगे तो केस डाल देगा, लात मार के निकाल देगा, है कि नहीं। तो उसी प्रकार जब पुण्य खत्म हो जाता है स्वर्ग लोक में, खिने पुण्य मर्त्यलोकम विशन्ति, पुण्य क्षय हो जाएगा, लात मार के भेज देगा। अभी जो ज्ञानी लोग हैं इनको पता है अच्छे से, ज्ञानी लोग इनको पता है कि भौतिक जगत अनित्य है, और ये सकाम कर्म के द्वारा बंधन होता है, स्वर्ग में जाएंगे भी फिर से इस भौतिक जगत में वापस आना पड़ेगा, और इसलिए ज्ञानी लोग मुक्ति का तलाश करते हैं। ज्ञानी लोग मुक्ति प्राप्त करने के लिए प्रयास करते हैं, क्योंकि उन्होंने इस भौतिक जगत के नेचर को समझ गया है। ज्यादातर लोग कर्मी हैं, इस भौतिक जगत में भोग करने के लिए प्रयास कर रहे हैं, लेकिन उससे श्रेष्ठ हैं ज्ञानी, इसलिए ज्ञानी लोग भगवान के प्रिय है। समझ में आ रहा है, ज्ञानी लोग, चार प्रकार के लोग भगवान के पास आते हैं, चतुर्विधा भजन तेमाम जना सुकृति न अर्जुना, आर्तो जिज्ञासु अर्थार्थी ज्ञानी च भरत अर्षभ। आर्तो मतलब जो दुख पाके भगवान के पास आते, अर्थार्थी जिनके धन की तलाश करने के लिए भगवान के पास आए, जिज्ञासु जिनका बहुत सारा प्रश्न है, और उससे श्रेष्ठ है, उससे श्रेष्ठ है, नहीं बोलूं फुल क्लास देखिए, उससे श्रेष्ठ है ज्ञानी, उससे श्रेष्ठ है ज्ञानी जो भगवान की शरण लेने के लिए प्रयास कर रहे हैं इस भौतिक जगत के असली स्थिति को समझ के। समझ में आ रहे हैं, तो अभी
यस, तो ज्ञानी ज्ञानी तो निर्विशेष की आराधना कर रहे हैं। तो जैसे उदा प्रोपद उदाहरण दिया, जैसे आप प्रधानमंत्री या राजा के घर गए, प्रधानमंत्री के घर गए और प्रधानमंत्री का घर अच्छे से घुमा, उसके गार्डन देखा और उसके किचन देखा, उनका महल देखा, लेकिन प्रधानमंत्री से कोई संबंध नहीं हुआ, प्रधानमंत्री से बात नहीं हुआ, तो कुछ फायदा है? घूमते रहेंगे। सपोज आप एक नौकरी के लिए गए, जिस ऑफिस में जाना है, जिस ऑफिस के ऑफिस में नौकरी के लिए गए, तो ऑफिस में घुस गया, ठीक है, ऑफिस में सारा चीज देखा, कहाँ कौन सा रूम है, कितने लोग काम कर रहे हैं, और बॉस कहाँ बैठते हैं, सब कुछ देखा, इधर टॉयलेट बाथरूम कहाँ पर है देखा, लेकिन इंटरव्यू के लिए आपको बुलाया नहीं। जो बॉस होता है इंटरव्यू लेगा ना आपको जॉब के लिए, तो फिर क्या होगा? लटकते रहेंगे, कोई फायदा नहीं होगा। उसी प्रकार निर्विशेष ज्ञानी वो सोचता है भगवान निराकार है, निर्विशेष है, उतना ही उनको ज्ञान प्राप्त हुआ है। उनको पता नहीं कि भगवान एक व्यक्ति है, भगवान साकार है, पूर्ण पुरुषोत्तम है, भगवान के धाम है, भगवान के भक्त हैं, भगवान के लीला है, भगवान की सेवा है। जब तक कोई व्यक्ति इस सेवा स्तर में, सेवा कहां पर होता है? पर्सन जो व्यक्ति होता है, निराकार में क्या सेवा होगा? निराकार में कोई सेवा है? तो योगी लोग या ज्ञानी लोग निराकार की उपासना करते हैं, ध्यान करते हैं निराकार बिंदु का, ध्यान करते हैं ज्योति का, ध्यान करते हैं। बाहर में बहुत सारे ऐसे संस्थाएं हैं, ज्यादातर जो शिव जी के भक्त है वो निराकार की ध्यान करते हैं। तो उत्तर भारत में जाइए, दक्षिण भारत में जाइए, बहुत ऐसे तथाकथित आध्यात्मवादी व्यक्ति हैं, उनके भी बहुत अनुयायी है। आपको लगेगा इतने सारे अनुयायी क्योंकि पहले ही बोला गया ज्यादातर लोग कर्मी है, ज्यादातर लोग कर्मी है तो वैसा कैटेगरी ज्यादा रहेगा। लेकिन अगर आपको आध्यात्मिक बुद्धि नहीं है, ज्ञान नहीं है शास्त्र से, तो आप उसके पीछे पीछे चले जाएंगे। समझ में आ रहा है? तो कर्मी से श्रेष्ठ है ज्ञानी। तो ज्ञानी में दो है, एक है निर्विशेष ज्ञानी, दूसरा है भक्ति ज्ञानी। एक है निर्विशेष ज्ञानी और एक है भक्ति ज्ञानी। ये जो भक्ति ज्ञानी जो है, अर्थात भक्ति ज्ञानी जिनको पता चला है कि परम पुरुषोत्तम भगवान साकार है, उनकी धाम है और उनकी लीला है, उनकी सेवा है, और उनकी सेवा करना ही जीवन के परम पुरुषार्थ है, जीवन के परम पुरुषार्थ हैं, और उस प्रेममयी संबंध को स्थापन करना ही जीवन के परम सफलता है, और आध्यात्मिक मार्ग में, आध्यात्मिक जगत में वही सबसे श्रेष्ठ है जिनको भगवान के प्रति प्रेम प्राप्त हुआ है। तो ये जो दो प्रकार के ज्ञानी हैं, पहली प्रकार के ज्ञानी जो हैं वो मुक्ति प्राप्त करने के लिए प्रयास इसलिए कर रहे हैं कि भौतिक जगत दुखदायी है,
भौतिक जगत बंधन का कारण है और इसलिए उनको ये ज्ञान प्राप्त हो गया, इसलिए मुक्ति का प्राप्त करने के लिए प्रयास कर रहे। तो ज्ञानी से मुक्ति से मुक्त, कर्मी से ज्ञानी श्रेष्ठ है, लेकिन वो मुक्ति प्राप्त करने के लिए इसलिए प्रयास कर रहे हैं कि भौतिक जगत दुखदायी है। इसमें भी ज्ञानी का, ज्ञानी जो मुक्ति प्राप्त करने के लिए प्रयास कर रहे हैं, इसमें भी क्या कहते हैं, आई सेंटर है, क्योंकि मैं दुख भोग रहा हूं इसलिए हमें मुक्ति प्राप्त करना है। समझ में आ रहा है, बुझा जाते हैं? तो लेकिन जो भक्त ज्ञानी है, जो भक्त ज्ञानी है, ये भक्त ज्ञानी तब बनता है जब उनको भक्तों का संग प्राप्त होता है। किसी सौभाग्य से ब्रह्मांड भ्रमिते कोनो भाग्यवान जीव गुरु कृष्ण प्रसादे पाए भक्ति लता बीज। कोई भाग्यवान व्यक्ति गुरु या वैष्णवों की संग प्राप्त होता है और उस संग के प्राप्त करने के द्वारा उनको भक्ति लता बीज प्राप्त होता है। तब ऐसे ज्ञानी जो है, जिनको समझ में आता है कि इस भौतिक जगत के परे आध्यात्मिक जगत है, भौतिक जगत अनित्य है, दुखालय है, भौतिक जगत में इंद्रियों सुख भोग करने के लिए कर्मी विकर्मी के जैसा प्रयास करेंगे तो बंधन का कारण है, तो हमें भगवान के धाम जाना है अर्थात मुक्ति प्राप्त करना है। अभी मुक्ति में दो प्रकार के मुक्ति है, दो प्रकार के ज्ञानी है, निर्विशेष ज्ञानी जो भगवान में लीन होने के लिए प्रयास करते हैं, वो वापस फिर से आता है भौतिक जगत, और एक होता है मुक्ति जो है वो है भक्त का मुक्ति। पांच प्रकार की मुक्ति हमने पहले भी चर्चा किया है, आप लोगों को आपने सुना होगा, सालोक को साष्टी सामी को सारूपम एकात्मो नपियुतो दियो मानाम न गृह्णन्ति बिना मत सेवनम जना। ये भगवान कपिल देव उनके माता देवहूति को कह रहे हैं। तो सालोक को मतलब भगवान के धाम में वास करना, सामीप्य भगवान के निकट में वास करना, सारूप्य भगवान के जैसा रूप प्राप्त करना, सालोक को साष्टी सामीप्य, सालोक को साष्टी भगवान के जैसा ऐश्वर्य प्राप्त करना, ये सब भगवान प्रदान करते हैं। वैकुंठ में सभी भक्तों का जो रूप है भगवान के जैसा चतुर्भुज है, जय विजय भगवान के जैसा चतुर्भुज है, भगवान के जैसा सुंदर दिखने में है, भगवान के जैसे ऐश्वर्य है, भगवान के निकट रहते हैं, भगवान के धाम में रहते हैं। तो सालोक को साष्टी सामीप सारूप को भगवान जैसे रूप चार हो गया, सालोक को साष्टी सामीप सारूप्यम एकात्मन और पियुतो, पांच प्रकार के मुक्तियां, इसमें चार चार सही है लेकिन एक गलत है। वो क्या है, एकात्मन मतलब भगवान के साथ एकाकार हो जाना, वो है निर्विशेष निराकार की जो उपासना करते, निर्विशेष ज्ञानी। तो ये निर्विशेष ब्रह्म में लीन हो जाता है, फिर से वापस आ जाता है। समझ में आ रहा है, भौतिक जगत और आध्यात्मिक जगत के बीच में एक जगह है, उसको कहते निर्विशेष ब्रह्म ज्योति, उसमें जाकर कुछ दिन के लिए शांति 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 भौतिक जगत से दुख से निवृत्ति हो जाता है, फिर उधर संतुष्टि नहीं होता है। ये भौतिक जगत जो है माइनस है और ब्रह्म ज्योति जीरो है और आध्यात्मिक जगत प्लस है। समझ में आ रहा है, तो निर्विशेष मतलब, निर्विशेष मतलब जीरो, लेकिन जीरो में आपको संतुष्टि नहीं होगा जब तक आप प्लस में नहीं जाएंगे। समझ में आ रहा है, आशा करते समझ में आ रहा है। तो वो प्लस मतलब भगवान की सेवा, पहले आप इंद्रियों की सेवा कर रहे थे, अभी ब्रह्म ज्योति मतलब जीरो निराकार कोई नहीं है। समझ में आ रहा है, प्लस मतलब सेवा भक्ति। तो इसलिए जब भक्ति योग में नहीं आएंगे तब प्रेम या भगवान के धाम में प्रवेश करने की कोई रास्ता खुलेगा ही नहीं। समझ में आ रहा है, तो इसलिए भक्ति या भगवान की सेवा करते रहना पड़ेगा, भगवान के नाम, भगवान के लीला श्रवण करना, कीर्तन करना,
भगवान को भोग लगा के प्रसाद पाना, भगवान के मंदिर मार्जन करना, भगवान की भक्तों की सेवा करना, भगवान के भक्तों के संग करना। ऐसे हम लोग बोल रहे हैं कि आप लोग हफ्ते में एक दिन आइए, आते हैं तो आने के समय कुछ सेवा का अपॉर्चुनिटी मिले तो करिए। किसी प्रकार ना किसी प्रकार से हमें हमारे मन बुद्धि इंद्रियों को भगवान की सेवा में लगाना पड़ेगा। उससे क्या होगा, धीरे धीरे भगवान के प्रति प्रेम प्राप्त होता है। जैसे बच्चे लोग माता पिता बच्चे की सेवा करते हैं, तो इसमें किन का ज्यादा प्रेम रहता है? बच्चे का प्रेम माता पिता, बच्चे का प्रेम माता पिता के प्रति होता है ज्यादा, ना माता पिता का प्रेम बच्चे के प्रति ज्यादा होता है? कौन सा ज्यादा होता है, किनका ज्यादा होता है? माता पिता का प्रेम बच्चे के प्रति ज्यादा होता है। जितना बच्चे का प्रेम माता पिता के प्रति है, उससे ज्यादा बच्चे माता पिता का प्रेम बच्चे के प्रति होता है। क्यों होता है, क्यों होता है? बहुत बाद में समझ में आता है बच्चे को, बहुत बाद में समझ में आता है कि माता पिता प्रेम करते हैं उनको, बहुत बाद में समझ में आता है, नहीं तो समझ में नहीं आता है। इसलिए समझ देखिए, वो बच्चे लोग माता पिता को छोड़ के चले जाते हैं, शादी होता है बस। तो क्यों बाद में, क्यों समझ में नहीं आता है, फिर भी माता पिता का प्रेम रहता है बच्चे के प्रति, क्यों होता है? क्योंकि सेवा करता है। क्यों होता है? क्योंकि माता पिता बच्चे को सेवा करते हैं, जब जन्म से लेकर सेवा कर रहे हैं। सेवा करते करते अटैचमेंट हो जाता है, समझ में आ रहा है? तो उसी प्रकार अगर आप भगवान की सेवा करेंगे, अभी ये जो अटैचमेंट है ये भी बंधन है भौतिक शरीर के स्तर पे, लेकिन यही सेवा अगर भगवान के साथ करेंगे, यही सेवा अगर भगवान के साथ करेंगे, हाँ, तो फिर क्या होगा, वो आपके मुक्ति का कारण होगा और वो आपको भगवान के प्रति प्रेम प्रदान करेगा। तो जो सभी सेवक सेवा है, भगवान के कथा, भगवान के नाम, भगवान के भक्तों का संग, भगवान के भगवान के पूजा, सभी भगवान के प्रति सेवा है। देखते तो इस प्रकार ज्ञानी जो होते हैं, तो ज्ञानी से श्रेष्ठ श्रेष्ठ कौन होते हैं? जो भक्त ज्ञानी है। तो इसलिए इधर कहा गया है, कर्मीभ्यो परतो हरेर प्रियतया व्यक्तिं जजुर ज्ञानिं स्तेभ्यो ज्ञान मुक्ति भक्ति परमा प्रेमैको निष्ठस्तत। तो ज्ञानी से भी श्रेष्ठ है जो जो उनके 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 ज्ञान के द्वारा, ज्ञान के द्वारा भगवान के प्रति भक्ति, भगवान के प्रति भक्तिमय सेवा प्राप्त किया है। समझ में आ रहा है? ज्ञानी से भी श्रेष्ठ है। अगर ज्ञानी निर्विशेष ज्ञानी होगा तो ज्ञानी में अटक जाएगा, ज्ञान में अटक गया, ठीक है, वो उसके ऊपर भक्ति प्राप्त नहीं कर पाएगा। उससे वर्जन सभी को समझ में आ रहे हैं ऑनलाइन वाले? और 10 मिनट हाईएस्ट बने रहिए। तो ज्ञानी से श्रेष्ठ है जो भगवान के, जो समझ गए कि भगवान के साथ जब तक हमें संबंध नहीं जुड़ेगा, अर्थात भगवान सब कुछ के भोक्ता है और भगवान
को संतुष्ट करने के लिए हमें सब कुछ करना चाहिए, वो ही जीवन के परम सिद्धि है। भगवान की भक्ति करना चाहिए। इस प्रकार ज्ञानी कर्मी अभी तक भगवान की शरणागत नहीं हुआ है पूर्ण रूप से, लेकिन भक्त जाकर शरणागत हो रहा है। समझ में आ रहा है? भक्त जाकर समाज शरणागत हो रहा है निस्वार्थ रूप से। तो इसलिए ज्ञानी से भी श्रेष्ठ हैं भक्त। अभी रूप गोस्वामीपाद इधर बोल रहे हैं, ऐसे भक्तों में, ऐसे भक्तों में जो भक्ति में आए हैं या जो मुक्ति वाले ज्ञानी हैं या कर्मी, सबसे श्रेष्ठ है वो भक्त जो भगवान के प्रति प्रेम प्राप्त किया है। समझ में आ रहा है? भक्ति में आया है लेकिन अभी तक प्रेम प्राप्त नहीं भी हो सकता है, लेकिन जिनको प्रेम प्राप्त किया है, पशुपाल पंकज दृश्य, तो ऐसे प्रेमोई को निष्ठस्तता, तो जो व्यक्ति को प्रेम प्राप्त हुआ है ऐसे व्यक्ति भक्तों से, भक्तों में भी सबसे श्रेष्ठ है। फिर बोल रहे ऐसे प्रेम प्राप्त करने वाले भक्तों में सबसे श्रेष्ठ है, श्रेष्ठ है, सबसे श्रेष्ठ है ब्रज के गोपिया। ऐसे प्रेम प्राप्त करने वाले जितने भक्त हैं, ऐसे भक्तों में सबसे श्रेष्ठ हैं ब्रज गोपिया, और ऐसे ब्रज गोपियों में सबसे श्रेष्ठ हैं श्रीमती राधा रानी। ऐसे प्रेम प्राप्त करने वाले भक्तों में सबसे श्रेष्ठ हैं ब्रज गोपी। वृंदावन के जितने भी भक्त हैं सबसे श्रेष्ठ है गोपिया, और गोपियों में सबसे श्रेष्ठ है श्रीमती राधा रानी। अभी श्रीमती राधा रानी जितना कृष्ण की प्रिय हैं, श्रीमती राधा रानी कृष्ण के सबसे प्रिय हैं, और श्रीमती राधा रानी जिस प्रकार कृष्ण के प्रिय हैं, उस प्रकार श्रीमती राधा रानी के कुंड भी कृष्ण के प्रिय है। तो श्रीमती राधा रानी कृष्ण के जितने प्रिय है, राधा रानी के कुंड भी कृष्ण के उतना ही प्रिय है। तो इस श्लोक में बताया जा रहे हैं, तो फिर कौन ऐसे व्यक्ति जो आध्यात्मिक मार्ग में अग्रसर होना चाहते हैं राधा कुंड की आश्रय नहीं लेगा। समझ में आ रहा है? कौन ऐसे व्यक्ति हैं कि राधा कुंड के आश्रय नहीं लेगा, या राधा कुंड में भजन, राधा कुंड के आश्रय लेकर भजन नहीं करना चाहेगा? तो हम लोग चर्चा कर रहे थे कि ज्ञानी दो प्रकार के हैं, एक है निर्विशेष ज्ञानी और दूसरा है भक्ति ज्ञानी। तो निर्विशेष ज्ञानी भगवान के निर्विशेष रूप की आराधना करते हैं, लेकिन असली ज्ञानी जो है, बहुनाम जन्म नाम अंति, इसके ऊपर भागवत गीता में श्लोक है, ज्ञानवान माम प्रपद्यते वासुदेव सर्वम इति स महात्मा सुदुर्लभ। बहु जन्म जन्म की ज्ञान की तलाश करते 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 बहुनाम जन्म नामान्ते ज्ञानवान माम प्रपद्यते, ये ज्ञानी व्यक्ति माम प्रपद्यते मेरा शरणागत होता है। बहुनाम जन्म नामान्ते ज्ञानवान माम प्रपद्यते वासुदेव सर्वम इति, वासुदेव कृष्ण सब कुछ के इति, सब कुछ के अंतिम लक्ष्य है। ऐसे व्यक्ति स महात्मा सुदुर्लभ, ऐसे व्यक्ति महात्मा और दुर्लभ है। समझ में आ रहा है? तो जब तक ज्ञानी भगवान की शरणागत नहीं होता है,
तब तक वो उनके जीवन का कोई कोई क्या कहते हैं कोई कोई स्थिति नहीं है, जॉब नहीं लगा उनको अभी तक। भौतिक जगत के भौतिक जगत दुखदाई है, बंधन का कारण है, समझ गया, लेकिन आध्यात्मिक जगत में भी एंट्री नहीं मिला है। रूपात उदाहरण देता है, जैसे ऐसे एक रॉकेट स्पेसशिप होता है, स्पेसशिप इस भौतिक जगत से ये पृथ्वी से निकल गया, निकलने के बाद वो दूसरा प्लैनेट में, जब तक वो दूसरा प्लैनेट के अंदर उसका जो सर्कल है उसके अंदर नहीं घुसता है तब तक क्या होगा, उसको वापस वापस आना पड़ेगा। उसी प्रकार प्रभुपाद बोलते हैं भागवतम का श्लोक, ते अरविंदाक्ष विमुक्त मानिना पतंती अधो अनावृत अंग्री जुस्मार। जब तक कोई व्यक्ति भगवान के चरण कमल, ते अरविंदाक्ष विमुक्त मानिना, अरविंदाक्ष भगवान के चरण कमलों की आश्रय नहीं लेता है, पतंती अधो, पतन हो जाता है। तो इसलिए भक्ति शुरुआत होता है जब हम लोग भगवान की चरण कमलों का आश्रय लेते हैं, मदन मोहन का चरण कमलों का आश्रय लेते, तब क्या होता है, हमारे हृदय में जो काम वासना है वो धीरे धीरे मदन मोहन, मदन मतलब कामदेव, और मदन को भी जो मोहित करता है। तो इस दुनिया में जितने भी कामना वासना है जिसके कारण हम लोग भौतिक जगत में भोग करने की प्रयास करें करोड़ों जन्मों से, वो धीरे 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 नष्ट हो जाता है, हमारे हृदय से नष्ट हो जाता है। और भगवान के प्रति सेवा सेवा की इच्छा जागृत होता है मदन मोहन के कृपा से। अभी मदन मोहन को रिप्रेजेंट करते दीक्षा गुरु, दीक्षा गुरु जो है दीक्षा गुरु मदन मोहन को रिप्रेजेंट करते हैं। मदन मोहन जो है संबंध देव, दीक्षा गुरु जो है संबंध आचार्य है, सनातन गोस्वामी संबंध आचार्य है। और उस संबंध को कैसे जोड़ना चाहिए, उसका उसका विधि क्या है, वो है अभिदेह। और अभिदेह जो है, अभिदेह गुरु जो है वो है शिक्षा गुरु। शिक्षा गुरु सिखाते हैं कैसे कृष्ण की सेवा करना चाहिए। तो दीक्षा गुरु भी शिक्षा गुरु है, मुख्य शिक्षा गुरु है दीक्षा गुरु। दीक्षा गुरु एक होते हैं, शिक्षा गुरु बहुत होता है। तो बहुत सुंदर श्लोक है चैतन्य चरितमृत में, दीक्षा गुरु डिसाइपल कोर्स में सिखाया गया था, शिक्षा गुरुगण साधो के सिखाए साधो ने तत्व, तो ऐसा श्लोक है, बहुत सुंदर श्लोक है। तो साधक को सिखाते कैसे साधन करना चाहिए, तो दीक्षा गुरु जो अभिदेह है, अभिदेह विग्रह है राधा गोविंद देव। किस प्रकार, गो मतलब इंद्रिय, हमारे इंद्रियों को कैसे भगवान की सेवा में नियुक्त करने से, गोविंद मतलब जिनकी सेवा करने से हमारे इंद्रियों को आनंद प्राप्त होता है। अगर हम लोग हमारे इंद्रियों को भगवान की सेवा में लगाएंगे तो भगवान हमें आनंद प्रदान करेंगे। जनरली हम लोग हमारे इंद्रियों को हमारे संतुष्टि के लिए व्यवहार करते हैं, लेकिन इंद्रियों को इंद्रियों के स्वामी ऋषिकेश उनकी सेवा में लगाना चाहिए, है कि नहीं। ऋषिकेश और ऋषिकेनो सेवनम भक्ति रुच्यते, वही भक्ति है। आप खा रहे तो भगवान की प्रसाद खाइए, आप सुन रहे तो भगवान की कथा सुनिए, जाते तो भगवान के मंदिर में भक्तों के संग में आना चाहिए, या भगवान के धाम में। जो धन कमाते हैं भगवान की सेवा में लगाना चाहिए, परिवार वाले उनको भगवान के भक्ति में नियुक्त करना चाहिए। इस प्रकार हर संबंध को, हर इंद्रियों को भगवान की सेवा में लगाने से, लगाने को ही भक्ति कहते हैं। तो अभिदेह विग्रह है राधा गोविंद देव, और अभिदेह आचार्य है श्रील रूप गोस्वामी, जिन्होंने ये किताब ये पुस्तक लिखा है। तो सिखा रहे कैसे अभिदेह, कैसे भक्ति, भगवान की भक्ति करना चाहिए, कैसे भगवान के साथ हमारा संबंध होगा।
रूप गोस्वामी हमारे आचार्य हैं और जितने भी गुरुगण है, दीक्षा गुरु, शिक्षा गुरु, रूप गोस्वामी पाद के प्रतिनिधित्व करते हैं। उनका कार्य है शिष्य को ट्रेन करे उनके आश्रम के अनुसार, उनके जो इंक्लिनेशन है, साइकोफिजिकल नेचर, उनके जो टेंडेंट क्या कहते हैं उसको, उनके स्वभाव के अनुसार शिष्य को भगवान की सेवा में लगाते हैं। तो हर व्यक्ति का अलग अलग प्रकार की स्वभाव होता है, तो स्वभाव परिवर्तन करना कठिन है या जरूरी नहीं है, लेकिन उस स्वभाव को कृष्ण की सेवा में लगा दीजिए तो आप भक्ति में आगे बढ़ जाएंगे। या आपका जो अटैचमेंट है, आसक्ति है, या उससे आप मुक्त हो जाएंगे। तो इस प्रकार दीक्षा गुरु, शिक्षा गुरु हमें कृष्ण की सेवा में नियुक्त करते हैं। तो इस प्रकार हम लोग कर्मी ज्ञानी से भक्त बन सकते हैं। ज्यादातर लोग कर्मी हैं, उसमें से कुछ लोग ज्ञानी हैं, और ऐसे हजार हजार ज्ञानी में एक कृष्ण भक्त होता है। कोटि कर्मीर मध्य एक जन ज्ञानी, ऐसे कोटि ज्ञानी मध्य एक कृष्ण भक्त, समझ में आ रहा है? तो नारायण पर सर्वे न कुतश्चन विद्वते सर्ग अपवर्ग नरकेषु अपि तुल्यार्थ दर्शनात्। तो ऐसे नारायण पर भक्त जो है स्वर्ग नरक की चिंता नहीं करते हैं। नारायण पर सर्वे न कुतश्चन स्वर्ग अपवर्ग नरकेषु, वो अपवर्ग मतलब प वर्ग, आपने सुना है प फ ब भ म, जो इस भौतिक जगत के बारे में वर्णन किया जा रहा है, और उसके ऊपर है अपवर्ग, अपवर्ग ना मुक्ति, मुक्ति की कामना नहीं करते हैं, ना इस संसार को भोग करने के लिए प्रयास करते हैं, ना कि मुक्ति की कामना करते हैं। उनके लिए स्वर्ग अपवर्ग नरकेषु, स्वर्ग और नरक और मुक्ति उपितुल्यार्थ सब कुछ समान है, क्योंकि उनको इसके साथ कोई लेना देना नहीं है। वो क्या है? नारायण पराभक्त। ऐसे नारायण पराभक्त जो होते हैं, नारायण पराभक्त जो होते भगो, बहुत ही दुर्लभ है। तो कोटिषु अपि महामुने, कोटि मुनि में एक जन है। अभी ऐसे महान कोटि में एक कृष्ण भक्त में वो श्रेष्ठ है जिनको प्रेम प्राप्त हुआ है, समझ में आ रहा है? जिसको सच में ही भगवान के प्रति प्रेम प्राप्त हुआ है। तो भक्ति का, भक्ति मतलब साधना भक्ति। अभी जो साधना भक्ति करके जो प्रेम प्राप्त किया है वो भक्तों में श्रेष्ठ है, बुझा? अच्छे भक्तों में भी, जैसे हम लोग भी भक्ति में आए हैं, लेकिन हमें अभी भी प्रेम प्राप्ति नहीं हुआ है। तो इसलिए जिनको प्रेम प्राप्त हुआ है, अर्थात श्रद्धा, साधु संग, भजन क्रिया, अनाथ निधि, निष्ठा, रुचि, आसक्ति, प्रेम, तो प्रेम तक पहुंचना है। तो दीक्षा लेकर जब हम लोग साधना भक्ति और अच्छे से पालन करेंगे, गुरु के प्रति निष्ठा के साथ, दीक्षा गुरु, शिक्षा गुरु के गाइडेंस के अनुसार, तब धीरे धीरे हम लोग अनर्थ निब्ध निष्ठा रुचि आसक्ति प्रेम तक पहुंचेंगे। वो लक्ष्य है हमारा। तो इसलिए इस्कॉन में जुड़ जाना और फिर धीरे धीरे सोलामाला पे आना, यही सब कुछ नहीं है। हमें दीक्षा लेकर प्रेम प्राप्त करने की प्रयास करना पड़ेगा। वही इस्कॉन सिखा रहे हैं, वही रूप गोस्वामी पाद बोल रहे हैं। इस तत्व को हम लोग समझ गया और फिर यस यस बहुत अच्छा, बहुत अच्छा, वेरी नाइस, वेरी नाइस, वेरी नाइस बोल के चला गया, लाइफ में कुछ उतारा नहीं, तो फिर क्या फायदा है? समझ में आ रहा है? कुछ लोग ऐसे होते, बहुत अच्छा, बहुत अच्छा, अरे बहुत अच्छा था क्लास, अरे क्लास तो बहुत अच्छा था,
लेकिन कुछ खरीदा क्या? ये बहुत महत्वपूर्ण है, जितने भी ऑनलाइन वाले हैं, बहुत महत्वपूर्ण है समझना। पहले तो हमें 16 माला चार नियम पे आना पड़ेगा, और उसके बाद आध्यात्मिक गुरु से दीक्षा लेना पड़ेगा, और फिर गुरु के आश्रम में हमें, भक्तों के संग में हमें भजन क्रिया करना पड़ेगा। प्रेम प्राप्त करने के लिए चैतन्य महाप्रभु बोलते हैं, प्रेम बिना दरिद्र जीवन। तो इसलिए एक शुद्ध भक्त बनने के लिए प्रयास करना चाहिए। तो ऐसे प्रेमी भक्तों में सबसे श्रेष्ठ है ब्रज के भक्त लोग। ब्रज के भक्तों में सबसे श्रेष्ठ है ब्रज के गोपियां, और ब्रज के गोपियों में सर्वश्रेष्ठ है श्रीमती राधा रानी। तो समझिए श्रीमती राधा रानी कितने महान है। प्रेम प्राप्त करना कितना दुर्लभ है, प्रेम प्राप्त करना कितना दुर्लभ है, उसके बाद ब्रज प्रेम प्राप्त करना और दुर्लभ है। और उस ब्रज के भक्तों में, ब्रज के भक्तों के पास भगवान बिक जाते हैं। भगवान भक्तों के पास, ब्रज के भक्तों के पास भगवान पराधीन हो जाते हैं। प्रेम की इस प्रकार पराकाष्ठा है, प्रेम में भगवान भक्त के अधीन हो जाते हैं। ब्रज के बाहर भगवान अधीन नहीं होते हैं, ब्रज के बाहर वैकुंठ मथुरा अयोध्या में द्वारका में भगवान के अधीन भक्त लोग रहते हैं, यानी ब्रज में भक्तों के अधीन भगवान हो जाते हैं। समझ में आ रहा है? इसका मतलब उनकी प्रेम और ऊंचा है। समझ में आ रहा है? उसकी प्रेम और निस्वार्थ है। और ऐसे ब्रज के भक्तों में भी पांच प्रकार के भक्त, शांत रस, दास रस, सख्य रस, वात्सल्य रस, मधुर रस। मधुर रस के भक्त लोग गोपियां सबसे श्रेष्ठ है। जिनको जिनको प्रेम है, उसको प्रेम को कहते हैं, प्रेम के ऊपर 7 लेवल है, मान प्रणय ऐसे भाव, महाभाव, महाभाव स्वरूपिणी राधा ठाकुरानी। तो महाभाव जो है प्रेम के सर्वोत्तम स्टेज है, जो केवल राधा रानी के पास ही है और कोई गोपियों के पास भी नहीं। तो सभी गोपियों में राधा रानी सबसे श्रेष्ठ है, कृष्ण के सबसे प्रिय है। और राधा रानी जितना कृष्ण के प्रिय है, राधा रानी के कुंड भी कृष्ण के उतना ही प्रिय है। तो कौन ऐसे व्यक्ति जो प्रेम प्राप्त करना चाहते हैं राधा कुंड का आश्रय? अभी कनेक्शन समझ में आ रहा है? राधा कुंड की आश्रय नहीं लेगा। तो राधा कुंड का आश्रय लेके अगर भगवान की भजन करेंगे, या वृंदावन की आश्रय भी, राधा रानी बहुत ऊंचा, राधा कुंड बहुत ऊंचा तत्व है, हम लोगों का शायद उसका आधार नहीं है। तो धीरे धीरे हमें जाना पड़ेगा, जंप लगाना नहीं चाहिए, ठीक है? जंप लगाना नहीं चाहिए, धीरे धीरे, श्लोक 1, श्लोक 2, श्लोक 3, श्लोक 4, पहला 7 और 8 अच्छे से पालन करना चाहिए। तो बाहर के दुनिया में क्या होता है, ये सब कुछ विधि भक्ति साधना भक्ति कुछ पालन नहीं करते हैं, और डायरेक्ट जाम लगाता है राधा कृष्ण के अष्ट काली लीला में। समझ में आ रहा है? जितने भी अष्ट प्रहर कीर्तन होता है, रास लीला होता है, डायरेक्ट जाम लगाता है उधर। अरे पहले 1 नंबर पालन करो, 2 नंबर पालन कर, 3 नंबर पालन, सहजिया मत बनिए। समझ में आ रहा है? प्राकृत सहजिया कहते हैं उसको। तो इसलिए श्रील प्रभुपाद जी ने सबको आध्यात्मिक शिक्षा दिया है, और उन्होंने भक्ति कैसे प्राप्त करना चाहिए उसको सही तरीके से लोगों को उसका विधि निषेध सही तरीके से पालन करने की जो प्रक्रिया है, संग है, उन्होंने प्रदान किया है, जिसमें एक व्यक्ति सारे अनर्थ से मुक्त होकर सही में शुद्ध भक्त बन सकता है।
तो बाहर में बहुत सारे कथाकार होते हैं जो गीता भागवत से चर्चा नहीं करेंगे, डायरेक्ट रासलीला में पहुंच जाते हैं। तो इसलिए इस प्रभुपाद के तात्पर्य में देखिए, ज्यादातर प्रभुपाद जी ने इसका 70% तात्पर्य प्रभुपाद जी ने कर्मी, ज्ञानी और भक्त के ऊपर लिखा है, ज्यादातर 80%। उसके बाद 20% राधा रानी के ऊपर बोला है। समझ में आ रहा है? तो इसलिए हमें सावधान होना चाहिए और सही तरीके से हमें भक्ति को समझना चाहिए, कैसे शुद्ध भक्ति को हमारे लेवल में कैसे हम लोग प्राप्त कर सकते हैं। दीक्षा गुरु, शिक्षा गुरु, साधना भक्ति, और फिर धीरे धीरे रागानुगा साधना भक्ति, और फिर प्रेमा भक्ति। जितने गुरु के आश्रय लेके आप भक्ति करेंगे, उतना भक्ति का प्रोग्रेस फास्ट होगा। गुरु और आचार्य गण, अगर श्रीमद् भागवतम आप पढ़ेंगे, श्रीमद् भागवतम में 12 स्कंद है, तो पहला जो 9 स्कंद है भगवान के अलग अलग अवतार के बारे में वर्णन किया गया है। तो उधर अलग अलग भगवान के अवतार है, नरसिंह, बामन, कूर्मा, अलग अलग भगवान के अवतार है, उसके बारे में वर्णन किया गया है। और फिर 10 स्कंद में जाके कृष्ण की लीला आता है। तो पहला 9 स्कंद में भगवान के अलग अलग अवतार के बारे में बताया गया है, जिसमें भगवान की ऐश्वर्य भाव प्रकट हुआ है, भगवान की भगवत्ता प्रकट हुआ है। और फिर 10 स्कंद में जाकर कृष्ण की माधुर्य लीला, कृष्ण के वृंदावन लीला आता है। तो पहला स्कंद, दूसरे स्कंद, तीसरे स्कंद, चौथा स्कंद, फिर 9 स्कंद पढ़ेंगे तब आपकी शुद्धिकरण होगा, आपको समझ में आएगा कृष्ण भगवान है, और तब आप कृष्ण की वृंदावन लीला को अप्रिशिएट कर पाएंगे, कृष्ण की ब्रज लीला को आप अप्रिशिएट कर पाएंगे, जब आप कृष्ण को भगवान के रूप में आप समझ पाएंगे। नहीं तो कृष्ण के साथ गोपियों के जो संबंध है, कृष्ण के जो जो गुप्त सखाओं के साथ संबंध है, माता पिता को संबंध, ऑर्डिनरी लगेगा एक स्त्री पुरुष के साथ संबंध के जैसा है। तो इसलिए पहला 10 स्कंद, 9 स्कंद में भगवान के भगवान ये सारे अवतार की स्रोत है, राम, बरा, निशिंग, कूर्मा, सबके स्रोत है। कृष्णस्तु भगवान स्वयं भगवान है, भगवान और स्वयं भगवान में फर्क है। स्वयं भगवान जो सारे भगवान के स्रोत है। तो अभी 10 स्कंद में जाकर कृष्ण के लीला आता है। तो इसलिए हम लोग भागवत गीता, फिर श्रीमद् भागवतम के जो 9 स्कंद अगर सिस्टमेटिकली नहीं पढ़ेंगे तो हमारे शुद्धिकरण नहीं होगा। और बिना शुद्धिकरण करके अगर हम लोग जंप लगाएंगे तो फिर हम लोग जब कृष्ण लीला के बारे में चिंता करेंगे तो हमारे हृदय में प्रेम भाव नहीं आएगा, काम भाव आएगा। समझ में आ रहा है? तो इसलिए स्टेप बाय स्टेप, तो उसी प्रकार उपदेशामृत भी स्टेप बाय स्टेप, अगर स्टेप बाय स्टेप हम लोग जाएंगे और सारे सिद्धांतों को पालन करेंगे, सद्गुरु का आश्रय लेंगे, और शिक्षा गुरु, दीक्षा गुरु के आश्रय लेकर, आचार्यों की कृपा लेकर, अगर सही तरीके से कोई भी आश्रम में रह के अगर आपने सिंसियरली भजन करेंगे तो भगवान के प्रति प्रेम प्राप्त कर सकते हैं। चैतन्य महाप्रभु की कृपा होना चाहिए। ये चैतन्य वो आया है ब्रज के दरवाजा खोलने के लिए, ऐसे नहीं कि इम्पॉसिबल है। नमो महावदन्नाय कृष्ण प्रेम प्रदायते। तो कृष्ण प्रेम, ब्रज प्रेम देने के लिए आए हैं, इसलिए ये किताब है। इसे महाप्रभु की आश्रय लेना चाहिए, नित्यानंद प्रभु की आश्रय लेना चाहिए, रूप सनातन की आश्रय लेना चाहिए, श्रील प्रभुपाद जिनके प्रतिनिधित्व कर रहे उनकी आश्रय लेना चाहिए,
कृष्ण को समझ में आएगा। तो हमारे लिए महाप्रभु ज्यादा महत्वपूर्ण है, रूप गोस्वामी सनातन को ज्यादा महत्वपूर्ण है कृष्ण से भी, क्योंकि कृष्ण को देने के लिए आए हैं। आशा करते हैं आप लोगों को समझ में आ रहा है। तो इस प्रकार श्रीमती राधा रानी जो कृष्ण के सबसे प्रिय है, हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे राम राम राम, श्रील प्रभुपाद की समवेत भक्त वृंद की गौर प्रेमानंदे। कोई प्रश्न है किसी का? तो एक अनाउंसमेंट है, अनाउंसमेंट कर देता हूं पहले, प्रश्न के पहले अनाउंसमेंट है कि हर मंगलवार को हम लोग सुबह जप करेंगे। तो सभी भक्तों के लिए, जैसे मैंने पहले भी अनाउंसमेंट किया था, तो अगले तो हर मंगलवार के सुबह 5:30 से लेकर 7 बजे, ठीक है, 5:30 से लेकर 7 बजे, उसमें मैं छोटा 10 से 15 मिनट का जपा टॉक दूंगा, कैसे जप करना चाहिए, जप को इम्प्रूव करने के लिए। तो आप सभी लोगों से निवेदन है, आप सभी लोग हर मंगलवार को आ सकते हैं। आपके लिए अगर सुविधा है इधर ऑफलाइन इधर आके जप करना चाहते हैं तो इधर सुबह आकर जप कर सकते हैं 5:30 से 7 बजे, जो लोग इधर रहते हैं, या ऑनलाइन वाले भी आना चाहते तो आ सकते हैं। जिनको आने के लिए असुविधा है तो ऑनलाइन जुड़ सकते हैं, ठीक है, ऑनलाइन सुबह इधर आके जप, मतलब ऑनलाइन जप कर सकते हैं। तो एक दिन हम लोग एक साथ जप करेंगे तो आपको जप की क्वालिटी इंप्रूव होगा। और हर दिन सुबह जप करने की एक अभ्यास तैयार होगा। तो ये अनाउंसमेंट है। और